નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વૈદ ડિજિટલ એજ્યુકેશનમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ આઠ વિષય હિન્દીના પાઠ સાતના સ્વાધ્યાય સોલ્યુશનની સંપૂર્ણ ચર્ચા કરીશું જો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરજો જેથી આવી તમામ માહિતી મળતી રહે પ્રશ્ન એક દીએ ગય શબ્દો કી સહાયતા છે રિક્ત સ્થાન ભરીએ પેલો ખડક इस इलाके का खाली जगह डाकू था जवाब आवशे खुखियार बीजू अपनी वस्तु की प्रशंसा दूसरों के मुख से सुनने के लिए उनका हृदय खाली जगह हो गया था तो जवाब आवशे अधीर त्रिजु बाबा जी आज्ञा दीजिए मैं आपका खाली जगह हूँ केवल यह घोड़ा न दूंगा जवाब आवशे दास प्रश्न बे किसने किसको कहा पहले दुर्गा दत्त वैद्य का नाम सुना होगा उसका सोतेला भाई हो अपाहिज ने बाबा भारती से बाबा भारती ने अपाहिज से तो जवाब आवशे अपाहिज ने बाबा भारती से वीडियो ने आगे बढ़ाता पहला आपने एप्लीकेशन की माहिती ले लीए પ્લે સ્ટોરમાં જઈને વેબ ડિજિટલ એજ્યુકેશન એપ્લિકેશન તમે ડાઉનલોડ કરી શકો છો ત્યારબાદ તેમાં પેઇઝ ખુલતા તમારો મોબાઈલ નંબર ડાયલ કરીને સેન્ડ ઓટીપી આપ્યા બાદ પેઇસ ખુલશે તેમાં એક્ઝામ પેપરમાં એકમ કસોટીના દરેક પેપરો જોવા મળશે ત્યારબાદ આ પેસ ખુલતા દરેક ધોરણો જોવા મળશે તમે તમારા ધોરણ પર ક્લિક કરીને તેના વિષય જોઈ શકો છો

खड़क सिंह ने बाबा भारती से तो जवाब बाबा भारती ने खड़क सिंह से प्रश्न प्रश्नों के उत्तर एक दो वाक्य में लिखिए खड़क सिंह बाबा भारती के पास क्यों आया तो जवाब खड़क सिंह बाबा भारती के घोड़े को देखने की इच्छा से उनके पास आया था बीजू बाबा भारती इस बात से डर गए थे जवाब આવશે बाबा भारती खड़क सिंह ने बाबा भारती से कहा था कि वह सुल्तान को उनके पास नहीं रहने देंगे खड़क सिंह की इस धमकी से बाबा भारती डर गए थे त्रिजो सुल्तान पर सवार खड़क सिंह ने बाबा भारती से क्या कहा जवाब આવશે सुल्तान पर सवार खड़क सिंह ने बाबा भारती से कहा कि अब यह घोड़ा मैं आपको न दूंगा प्रश्न चार प्रश्नों के उत्तर लिखिए बाबा भारती अपना समय कैसे बिताते थे जहा बाबा भारती गांव के बाहर एक छोटे से मंदिर में रहते थे और भगवान का भजन करते थे उन्होंने एक घोड़ा पाल रखा था जिसका नाम बाबा भारती ने सुल्तान रखा था भगवान के भजन से जो समय बचा जाता था वह समय बाबा सुल्तान की सेवा में बिताते थे वे अपने हाथ से उसका खरहरा करते थे और उसे दाना खिलाते थे संध्या समय वे सुल्तान पर सवार होकर आठ दस मील का चक्कर काटते थे इस प्रकार बाबा भारती अपना समय बिताते थे बीजू बाबा भारती को किसका डर लगने गया क्यों? बाबा भारती को खडक सिंह का डर लगने लगा था क्योंकि खड़क सिंह बाबा भारती के घोड़े सुल्तान को देख गया था सुल्तान उसे बहुत पसंद आ गया था ऐसा वहां घोड़ा उसने आज तक नहीं देखा था वह उसकी चाल पर मुग्ध हो गया था जाते जाते वह बाबा भारती से कह गया था कि वह सुल्तान को उनके पास से नहीं रहने देगा वह एक डाकू था था। और उसे जो चीज़ पसंद आ जाती जा थी, थी, उस पर वह अपना अधिकार समझता था। उसके पास बाहुबल था यह सब कारणों की वजह से बाबा भारती को खड़क सिंह से डरने लग रहा था त्रीजो खड़ग सिंह ने सुल्तान को कैसे प्राप्त किया जवाब आज सिंह को सुल्तान बहुत पसंद आ गया था वह सुल्तान को किसी भी तरह पाना चाहता था एक दिन उसने एक मौका पा लिया और एक दिन संध्या के समय बाबा भारती सुल्तान पर सवार होकर घूमने निकले रास्ते में उन्होंने एक अपाहिज की करुणा भरी आवाज सुनी उसने बाबा से घोड़े पर राम वाला गांव पहुंचने की प्रार्थना की बाबा ने तरस खाकर उस अपाहिज को घोड़े पर बिठा लिया और स्वयं लगाम पकड़कर चलने लगा संसा उस अपाहिज ने झटका देकर बाबा के हाथ से लगाम छीन ली और वह घोड़े लेकर भाग गया अपाहिज ने और कोई नहीं, परंतु डाकू खड़क सिंह था इस प्रकार खड़क सिंह ने सुल्तान को प्राप्त किया घोड़े को वापस आया देखकर बाबा भारती ने घोड़े से क्या बर्ताव किया घोड़े को वापस आया देखकर बाबा भारती की खुशी का ठिकाना न रहा बाबा भारती को अपना बेटा वापस आया हो ऐसी खुशी हुई वे उसके गले लिपट कर रोने लगे वे बार बार उसकी पीठ पर हाथ फेरने लगे और उसे मुंह पर थपकिया देने लगे घोड़े की वापसी पर वह संतोष प्रकट करते हुए उन्होंने कहा कि अब कोई गरीब की सहायता तो करने से मुंह नहीं मोड़ेगा इस तरह बाबा भारती ने घोड़े को वापस आया देखा ठीक वैसा ही वर्ताव किया जैसे कोई पिता बहुत दिनों के बाद अपने बिछड़े हुए बेटे से मिलता हो प्रश्न पांच टिप्पणी पहले बाबा भारती की महानता तो जवाब आवश्यक बाबा भारती एक सदाचारी संत थे उनका हृदय विशाल था उनके हृदय में दिन दुखियों के प्रति अपार करुणा थी सबकी सेवा करना वह अपना कर्तव्य मानते थे उन्हें अपने ज्यादा ज्यादा करीब और दुखियों की चिंता करती थी बाबा भारती ने खड़ग सिंह से घोड़े को छल से लेने का प्रकट न करने की प्रार्थना की बाबा भारती ने उस विचार ने खड़ग सिंह जैसे कुख्यात डाकू का हृदय परिवर्तन कर दिया જીત મેને વાે બાબા ભારતી સચમુચ એક ઉમદા વ્યક્તિ છે પ્રશ્ન છીજે તેમાં પેલું ઈચ્છા જવાબ આવશે અભિલાષા બીજું ઉદ્દેશ્ય જવાબ આવશે પ્રયોજન ત્રીજું અચાનક

ગગન પાંચમું નફરત તો ધ્રોણા આગળ પ્રશ્ન સાત દે ગયે શબ્દો કે વરસાદ વાક્યમાં પ્રયોગ કીધી પહેલું સુંદર તો જવાબ આવશે બદસુરત વાક્ય બનશે લોક બદસુરત મનસે હોતે શરીરસે નહી બીજું जमीन तो जवाब आसमान तो वाक्य बन बादल छाने लगे संध्या उषा वाक्य बन देख सब मंत्र मुग्ध हो गए चौथो गरीब जवाब आवश्यक अमीर वाक्य बन अमीर होना सही अमीरी है जो 5वां विश्वास जवाब આવશે अविश्वास वाक्य बनचे मेरे दोस्त को मुझ पर अविश्वास था प्रश्न आठ दिए गए शब्दों में उपसर्ग जोड़कर नए शब्द बनाइए पहला प्रति प्लस दिन तो जवाब बनचे प्रतिदिन बीजो निर् प्लस आधार जवाब बनचे निराधार त्रीजो नीर प्लस मूल जवाब बनसे निर्मूल चौथा प्रति प्लस कुल बनसे जवाब प्रतिफूल पांचवा नीर प्लस दोष जवाब बनसे निर्दोष प्रश्न नौ दिए गए शब्दों में प्रयत्न जोड़कर नए शब्द बनाइए पहला मुख प्लस एक जवाब बनसे मौखिक બીજું મનુષ્ય પ્લસ ત્વ તો જવાબ બનશે મનુષ્યત્વ ત્રીજું ભૂત પ્લસ એક તો જવાબ બનશે ભૌતિક ચોથું મમ પ્લસ તબ બનશે મમત્વ પાંચમું સમાજ પ્લસ એક જવાબ બનશે સામાજિક છઠ્ઠું સમ પ્લસ ત્વ बन्चे समत्व प्रश्न दस निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण पहचान कर उनका अन्य वाक्यों में प्रयोग कीजिए तो पहलो अवश्य कहने हैं देखने भी बड़ा सुंदर है विशेषण बन सुंदर, वाक्य बन बड़ा सुंदर है बीजू। परंतु ऐसा बाका घोड़ा उसकी आंखों कभी न गुजरा था विशेषण बन बाका वाक्य बन बाका नौजवान देखकर राजकुमारी खुश हो गई तीज बाबा भारती ने ठंडे जल से स्नान किया तो जवाब बन ठंडे ने वाक्य बन ठंडे जल से स्नान करने से सेहत के लिए अच्छा माना जाता है चौथो अपने प्यारे घोड़े से लिपटकर रोने लगे विशेषण बन અને બાબા ભારતી પ્રસિદ્ધ સાધુ છે વિશેષણ બનશે પ્રસિદ્ધ વાક્ય બનશે અમિતાભ બચ્ચન એક પ્રસિદ્ધ અભિનેતા થેન્ક યુ